हेलो जिंदगी, एक बार फिर हेलो जिंदगी में एक महत्वपूर्ण विषय, मध्य वर्ग में बढ़ते हुए तलाक और शादी न करना या मजबूरी से या अपनी मर्जी से। इन विषयों की नब्ज पहचानने वाले एक मशहूर व्यक्ति मौजूद हैं इस वक्त स्टूडियो में। परिचय के लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। शशि, द सब्जेक्ट ऑफ आवर डिस्कशन टुडे, टू बी स्पेसिफिक, डिवोर्स एंड स्टेइंग सिंगल इज द थीम फॉर टुडेस डिस्कशन। एंड एज नलिनी हिंटेड, वी हैव अ वेल नोन पर्सनालिटी अगेन हुज आइडेंटिटी वी शैल रिवील एज वी गो अलोंग। I think I was completely destabilized, and I think I could easily have gone around the bend, actually. Initially, it was shock, and then there was a lot of anger, there was hostility. I mean, I couldn't believe this had happened to me. Why should it happen to me, and what kind of a freak am I that it should happen to me? And there was also a stage when there were several emotional involvements. I had several women friends and came through all those relationships. And without really finding something lasting. What were you like when, in these months of... Derelict ship, without an anchor, tossing at sea, and no port in sight, no land in sight. And that derelict ship soon became a pirate ship, actually, and I was soon a raiding ship. It's the shame, the stigma associated with it, the way people look down on you as if you've done something terrible. And people think it's improper to be divorced. When in fact, I think I know many people who can't stand each other, but who stay on in a marriage and hurt each other and hurt their children, and to all outward appearances, they're happily married. The main problem is there is no one to talk to. There's nobody who will sit and listen to you without passing any judgment. A family is, after all, a basic unit of society, and all of a sudden, you're nobody because you're alone and you're divorced. And I have a 17-year-old son, and initially he was also confused, and I think he went through a phase of rejecting me as his father. And now we are very good friends, and he's 17, he's old enough. I think he understands what we went through, and I'm glad to say that despite the fact that we are divorced, we are still very good friends, my wife and I. Are you proposing that there will be a family again? There might easily be. I've in fact proposed to somebody, and she's thinking about it. I probably deserve somebody like that, who's keeping me waiting, thinking about it. It may or may not work out, and if it doesn't work out, I'll propose again, I suppose, to someone. बैंगलोर में ये कहते हैं कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि तलाकशुदा इंसान किसी से अपने दुख की बात कर नहीं सकता, कोई नहीं सुनता। तलाक ने पहले इन्हें उजाड़ दिया, 2-3 साल लगे और फिर ही जिंदगी संभली। उधर दिल्ली में तलाक ने इन्हें शायद मौत से बचा लिया, लेकिन भविष्य कैसा लगता है? 9 जून को मेरा गला घोटा गया था और 14 जून को जब मेरे गले से फिंगरप्रिंट्स वगैरह की स्वेलिंग उतर गई, तब एक दिन के लिए मुझे और मेरी 2.25 साल की बच्ची को मेरे फादर इन लॉ मेरे घर में मेरी मम्मी के पास छोड़ गए, सिर्फ ये कह के कि शाम तक ले जाएंगे जब मेरे बेटे का गुस्सा ठंडा हो जाएगा। एंड देन आई वाज नॉट पिक्ड अप। उसे नौकरी करा के मेरी पूरी तनख्वाह रख के ये कहा जाता था किटी पार्टी में कि देखिए ऐसा है कि इसकी विडो माँ गरीब माँ है, इसकी तनख्वाह देती है, इसलिए इस नौकरी कर रही है। जब पूछते थे लोग तो सच नहीं बता रहे थे? कैसे बता सकती थी, किटी पार्टी वाली तो ताश खेल के चली जाएंगी, बाद में मार तो मैंने खानी है ना उस घर में, बाद में मार कौन खाएगा? मार पड़ती थी सारा टाइम बेवजह, उठते बैठते चलते फिरते, खाना नहीं मिलता था, मार खाने को पूरे टाइम मिलती थी। पहले क्यों नहीं छोड़ दी, मार क्यों खाती थी? क्योंकि मम्मी को नहीं बताती थी, मम्मी को पहले पता होता तो मैं पहले ही मम्मी के पास आ गई होती। मम्मी को इसलिए नहीं बताती थी, शी वॉज अ हार्ट पेशेंट। अब हस्बैंड तो ने मुझे डिवोर्स के लिए कस्टडी बच्ची की इस पोजिशन पर इस शर्त पर दी गई है कोर्ट से, उनने मुझसे ये कोर्ट में लिखवा लिया है कि ना मैं स्त्रीधन उनसे क्लेम करूंगी और ना ही मेरा या मेरी बच्ची का प्रॉपर्टी में कोई हिसाब है। ये क्यों लिख दिया कोर्ट में? वो इसलिए कि मुझे बच्चे की क्लियर कस्टडी मिल गई है। जहां इतना कष्ट, क्रुएल्टी और अनबन इनकम्पैटिबिलिटी है कि जिंदगी की क्वालिटी गिर चुकी है, वहाँ तलाक के पक्ष फेवर में है लोग या खिलाफ हैं। हम मद्रास में हैं। He never thought about the emotions and feelings of me. He wanted me to work as a slave to him.
satisfy his emotional needs as well as sexual needs, as well as I should be a housewife full time at home. Actually, he wanted my whole income should be spent for the family. Family planning, everything, he never took any care for it. And because of that, I had to undergo many abortions and other things. He was unfaithful and I didn't know so many years. Only it came out in the public, I could know that. Adultery and concubinage is not punishable under law. Did you file the petition, divorce petition? No, he filed the divorce petition. Actually, he wanted to break this marriage somehow or the other. So. And do you want the marriage to break? No. Even now? Even now, I don't want to. Even now, although he may be living with other women? Anyhow, she has to go because it is illegal. But do you think that that a relationship which did not work earlier will work now if you were to go back? The stigma attached to divorce and divorced women is great. So we don't want to take that risk. Is there any stigma attached to a marriage which is not working well? No, there is no stigma. After investing my whole life in this marriage, if it fails, what is the future for me? किसी भी कीमत पर ये तलाक नहीं चाहती। तलाक का केस पति ने फाइल किया है, ये लड़ रही हैं। शादी में जितनी गड़बड़ हो वो इन्हें मंजूर है, लेकिन दिल्ली में इन्हें जलना मंजूर नहीं, इसलिए शौहर से तलाक लेंगी। एक बार मिट्टी का तेल सास ने डाला भी, फिर बच कैसे गई? फिर मैं भाग गई थी, फोन किया। अब क्या इरादा है? अब ना जाने का इरादा है। ना जाने का इरादा तो है, लेकिन घर वाले मानेंगे इस बात को? घर वालों को अब मानना पड़ेगा, क्योंकि अब मैंने पक्का इरादा कर लिया है। ये दो लड़कियां हैं, बजाय भैंस की तरह पिटने से या गाय भैंसों की तरह ज़िंदगी गुजारने के, अच्छा या लग रहा जाए। ये समाज क्या कहेगा कि लड़की घर आ गई? 5 साल तक समाज की परवाह करके दो लड़कियों को हो गई, अब समाज की परवाह करते करते और 3-4 बच्चों का ज़िंदगी ख़राब करने से बेहतर है वह अकेले रह जाए। और समाज के जितने ताने होंगे वो सहने का दम है? हाँ है। हेलो जिंदगी नूर है। डाइवोर्स के बाद अकेलेपन, लोनलीनेस का एहसास बहुतों को इतना कि जैसे जिंदगी की रोशनी कम हो गई। ड्यूरिंग फर्स्ट टू और थ्री मंथ्स आई हैड वेरी हाई होप्स लाइक अदर्स आल्सो वी कैन आल्सो हैव अ गुड फैमिली But after 3 or 4 months, the problem started. Who do you think was actually to blame for your divorce? It was on my parents' part, as well as her. Her parents also, because those were people who encouraged her for a separate family. I was having hopes of actually calling her back again. After the one day, just gave a complaint saying that I was demanding dowry and all this. So then divorce by mutual consent has taken place. Now what is life like? Now life is what? It's actually a lonely life. Is it quite painful? Yeah, naturally. Painful in sense, suppose you are a diverse person, the society also has a sort of look on you. Are you planning to get married again? I don't think, because there is no point again going in for another marriage. Then what will you do with your lonely life? Almost over, more than what, 50-60% of my life is over. How old are you? 35. लेकिन कुछ लोगों ने डाइवोर्स से चैन, पीस ऑफ माइंड पाया है, ये बनारस है। मैं जिस रूप में हूँ उनको उसी रूप में एक्सेप्ट करना होगा, इसलिए मैं धीरे धीरे बहुत बोल्ड हो गई और अब तो मेरी ये स्थिति है कि पहले ही मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करा देती हूँ बिफोर कि कोई चीज़ पहुँचे कि आई एम अ सिंगल वूमन। मैं ऐसा सोचती थी कि बच्चों को उनके पिता से अलग ना किया जाए,
क्योंकि अगर उनके पिता को मुझसे अगर प्यार नहीं भी है तो कम से कम बच्चे उनका प्यार पा सकेंगे। ये एक ऐसा कारण था जिसके कारण कि मैं चाहती थी कि मेरी मैरिड लाइफ सेव हो जाए। लाइक ए फुलिश इंडियन वुमन, मैंने तो उसको इतनी सेव करने की कोशिश की जैसा कि हर इंडियन वुमन करती है। इट वॉज़ ए टोटल लैक ऑफ कंपेनियनशिप। In fact, we were two different persons, thinking in two different lines, having two different values. There was no one point जिस पर कि हम feeling share कर सकें। मैं अपनी dignity को खो करके किसी भी relation को save नहीं करना चाहती थी। मुझे हमेशा personally ये feeling होती है कि जो भी हमारा separation हुआ, reasons उसके पीछे जो कुछ भी थे, लेकिन वो इतने dignified तरीके से हुआ। ज़िंदगी divorce के बाद कैसी है? बहुत अच्छी। I can only say बहुत ही अच्छी। I can lead the life in whatever way I want, जिस तरह भी मैं जीवन जीना चाहूँ। मुझे टीचिंग, एक मेरा प्रोफेशन ऐसा है कि मुझे शुरू से टीचिंग का बहुत शौक रहा। फिजिकल ज़रूरत की बात कही, मुझे ऐसा लगता है कि आपको शायद मेरा ये कहना बहुत आइडियलिस्ट लगे, पर मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि जो हमारी ये अर्ज होती है, जैसा कि फ्राइड की तरह हम लोग मान कर चले, जो हमारी अर्ज होती है इसको जहाँ लगा दो, तो जब ये किसी चीज़ में लग जाती है तो प्रॉबेबली हार्डली यू फील अबाउट दैट। तलाक के समय आपकी कोई खास मांग थी? मेरी सिर्फ ये मांग थी, जब हम लोगों ने म्यूचुअल कंसेंट से डिवोर्स फाइल किया, मेरी सिर्फ ये मांग थी कि बच्चे मुझे मिल जाएं, क्योंकि मैं बच्चों के बिना नहीं रह सकती थी। और इस बात को उन्होंने स्वीकार कर लिया, और मैंने अपनी तरफ से कोई भी डिमांड, जो कुछ भी मुझे डावरी में मिला, कुछ भी मिला, मैंने कोई भी चीज़ की डिमांड नहीं की। बच्चे पास रहें इसकी तड़प है, लेकिन डिवोर्स का बच्चों पर क्या असर है? एक नॉर्मल बच्चे को आप कहिए कि जाओ बेटा 5 मिनट 10 मिनट आधा घंटा खेल के आओ, फ्रेश एयर मिलनी चाहिए। और आप ऐसे ब्रोकन होम के बच्चे को कहिए कि बेटा खेल के आओ, वो नहीं खेल के आएगा, वो कहेगा नहीं मम्मी कोई बात नहीं बुक पढ़ लेंगे। तो वो नहीं चाहता कि मैं और बच्चों से मिक्सअप हूँ, क्योंकि उसको ये लगता है कि वहाँ पता नहीं मुझसे कैसा सवाल पूछ लिया जाएगा, मेरे ऊपर पता नहीं कैसा ताना कस दिया जाएगा। लेकिन एक तीखा सवाल इन्होंने उठाया जो कहीं मध्य वर्ग के बीचों बीच उठ जरूर रहा है। हम लोगों ने मैरिज को कुछ ज़्यादा ही, बहुत ही ज़्यादा अहमियत दे दी है, जितनी शायद अहमियत देनी नहीं चाहिए, कि मैरिज अगर किसी कारण से मैरिज ब्रेक हो जाती है, उसको लाइफ का एंड क्यों मान लेते हैं। मध्य वर्ग में एक ट्रेंड साफ नजर आ रहा है, और वो ये कि औरत या मर्द बिना शादी किए भी खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं। ये न समझिए कि इनका सन्यासी का जीवन है, हर तरह से जिंदगी भरपूर है। राधा मद्रास के कॉलेज में लेक्चरर हैं। I did not marry out of choice, not out of any compulsion. I just didn't think that marriage was so necessary to me in my life. I was interested in taking up a career very seriously. I write. I need time for all these activities. I think I want a wider recognition in the sense that I don't think I'll be content just being a good mother or a good wife. Not to want to have a family, particularly, not to want to have children is not natural for a woman. This many people have told me to my face. I would say any individual needs very strong emotional relationships. I have very close relationships with both men and women. I have my friends, I have my family, my nephews, my nieces. They're all very, very close to me. You can't say that I've never been attracted to men or I hate men or any such thing, but there have been relationships. Yes. Yeah. Now, Madras society, how does that take to these relationships? Oh, not very kindly at all. Not very kindly at all. I mean, I'm saying this, but I know I'm being very indiscreet in saying all this. It is not only single women who go in for relationships. Married women do also go in for relationships outside their marriage for various reasons. You know, I have known women who do that. So if you are thinking of a steady relationship and marriage will provide that, I don't think that is right at all. I don't think that consistency or living with a man for 40 years together necessarily means something more significant than having a short-term relationship. रेल से गोरखपुर जाते हुए बात हुई इन्हीं संबंधों की, माने उन मित्रताओं की जिनका मद्रास में राधा ने जिक्र किया। ये एक्स्ट्रा फ्रेंडशिप जो है, मतलब पत्नी के अतिरिक्त भी अन्य लोगों से संपर्क रखना, चाहे वो मैत्री स्तर पर हो या शारीरिक स्तर पर हो, बढ़ रहा है। मिडिल क्लास को अपनी इज्जत भी बचानी है।
उसी की इज्जत पे सबसे उस पर कमेंट्स भी सबसे अधिक होंगे, तो इसलिए वो बहुत पर्दे के पीछे अभी कर रहा है। फ्यूचर में क्या होगा, गॉड नोस। कुछ लोग परिवार की जकड़ में नहीं रहना चाहते, किसी पर निर्भर नहीं। पहले मैं इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट होंगी, मुझे अपने पैरों पे खड़ा होना है। मैं कहीं भी जाऊंगी, औरत को अपनी बात कहने का कोई अधिकार नहीं होता, एक डोमिनेशन से दूसरे डोमिनेशन तक जाना। तो फिर वही बात, और बड़े होकर और हम रिजिड होते जाएंगे, हमारी लाइक्स एंड डिसलाइक्स और स्ट्रांग होती जाएंगी, तो क्या ज़रूरत है इतना झमेला लेने का। मैं अपना सिस्टम खुद बनाना चाहती थी, जिस दरवाजे को मैं खुद खोल के अंदर आऊँ उसको बंद करूँ। एक घर चाहिए था मुझे जिसकी छत अपनी ही हो, और मुझे किसी को एक्सप्लेनेशन न देना पड़े कि मैं कोई डिसीजन क्यों ले रही हूँ। मुझे उस तरह का दकियानुसी मैरिड लाइफ नहीं चाहिए। तो किस तरह की मैरिड लाइफ चाहिए? मैंने कहा ना, मैरिड लाइफ नहीं ही चाहिए। मैं अंदर से बहुत अपने को पूरा पाती हूँ। दूसरी तरफ मद्रास में लक्ष्मी नारायण अभी तो अकेले हैं, लेकिन भविष्य के बारे में कहते हैं। आई शुड ओवरकम सर्टेन ड्रॉबैक्स व्हिच आई हैव इन माय ओन सेल्फ एंड प्रोबब्ली आफ्टर दैट आई वुड डेफिनेटली लाइक टू गेट मैरिड एंड लिव विद अनदर वुमन अबाउट 5 इयर्स फ्रॉम नाउ, नॉट बिफोर दैट। विल यू मैच द गर्ल्स हॉरोस्कोप विद योर्स? यस, ऑल माय पीपल, ऑल माय कजिन्स, एवरीबॉडी, वी हैव हैड एन अरेंज्ड मैरिज। आई हैव टू फाइंड आउट whether the horoscopes are matched and then go ahead and look at the girl. I've never looked at the other sex or the girls as a girl. They are a part of the crowd, that's it. I've never given any special importance or, you know, going go gagas of women. Do you think things have really changed in Madras such a lot? Talking to you on many things, it appears as if time stands still here, more or less. My generation, probably time is still. Whereas down the line, it's really changing and people are moving faster. As I said, I just missed the bus for the previous generation. And the Airbus has gone for this generation? Yes, it has. It has. लक्ष्मी नारायण कहते हैं कि 5 साल अभी और वो अकेले रहेंगे, खुद को बेहतर इंसान बनाते रहेंगे और फिर जन्म कुंडली देख कर शादी करेंगे। कुंडली मिल गई तो लड़की को देखेंगे, वरना नहीं। बेंगलोर में भी कई महिलाएं और पुरुष अकेले रहते हैं। एक मसला है एकोमोडेशन का, क्या उन्हें कमरा या फ्लैट आसानी से मिल जाता है? टीना, यू लिव अलोन इन बेंगलोर, has it been quite easy to find accommodation here? It's been desperately difficult. I've changed houses in the past 7 years, 5 houses. First of all, landlords have got their own set mind notions about everything, because you're told that you've got to be back within a certain time, etc. Work is a hassle. I work in an advertising agency. I come back at some 11, 12, maybe 1. It all depends on my work, but there's no understanding given to you on that. On the other side, you might just want to entertain a friend, and you bring in a friend. There are other questions to it. Who is that friend? What is he doing? Unfortunately, I may happen to be a male, and you want to ask questions on that also. So it's curtailing everything you want to do. If you're single, I've never ever had a party at my house, even though I've got this independent kind of place, etc. I usually have it at other friends' places, etc. So might as well keep my social life going at other people's places, not mine. They have no compassion on when they want to throw you out. Finally, one day or the other, they just choke up in life saying that, okay, it's time up, we're getting a cousin to stay with us, or we're getting somebody to stay with us, and therefore, nice knowing you, and you check out, you have to quit within 15 days. Tina kehti hai ki makan malik single logon ko kamra ya flat bahut mushkil se kiraye par dete hain, us par itne niyam usool lagu kar dete hain ki kaam karne walon ko wahan rehna bilkul mushkil ho jata hai. अकेले रहते हैं तो क्या किसी ने कोई ज़बरदस्ती करने की कोशिश की? डू यू थिंक दैट मैन टेक एडवांटेज ऑफ द फैक्ट दैट यू आर लिविंग अलोन? दे डू, लॉट ऑफ देम डू टेक एडवांटेज. फॉर एग्जांपल, वन ऑफ माय फ्रेंड हु केम टू ड्रॉप मी एट अ वेरी लेट आवर ऑफ द नाइट, एंड देन ही सेड ओके आई लाइक टू हैव कॉफी. सो आई सेड आई डोंट एंटरटेन एनीबडी एट आफ्टर 10. I said, okay, you may come in, but you have to leave by such and such time. And after which he just refused to leave. So I guess I had to show him my anger. I said, I'm not the type who you, what you have in mind, I don't think you can get.
उधर बनारस में दो लोग इकट्ठे रहते हैं लेकिन शादी के बंधन में नहीं बंधे। जैसे कहते हैं दूध का जला भी छाछ फूक फूक कर पीता है, तो मुझे शादी करने की बहुत इच्छा नहीं है। मेरी मित्रता है और वो वैसे ही चल सकती है, हम साथ रह सकते हैं, मगर यहाँ का समाज इतना रूढ़िवादी है, पूरे देश का ही और बनारस का खास तौर पे, कि शायद मजबूरन शादी करनी पड़े। लेकिन आपके एक मित्र हैं जो कि आपके साथ ज़िंदगी बिता सकते हैं। हाँ ऐसा है। और आप उनके साथ भी हैं इस वक्त? हाँ, ज़्यादातर लोग कुछ भी मुँह पर नहीं कहते, शायद इसलिए कि मैं यहाँ एक अध्यापिका हूँ और प्रतिष्ठित अध्यापिका हूँ। अगर ये स्थिति नहीं होती तो शायद सीधे मेरे मुंह पे कहते, पीठ पीछे तो कहते ही हैं लोग। लगता तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है ये मेरी ज़िंदगी का सवाल है, और अगर मैं उनके साथ अच्छी तरह से, मतलब समाज के सब सदस्यों के साथ और बाकी लोगों के साथ अच्छी तरह से व्यवहार करती हूँ, तो उनका कोई हक नहीं होता है कि मैं किस तरह से ज़िंदगी जीऊँ। जो इस वक्त आपके स्थायी मित्र हैं वो उम्र में शायद आपसे कुछ कम उम्र के हैं, तो क्या आप समझते हैं कि औरत की उम्र ज़्यादा हो और मर्द की उम्र कम हो तो तब भी जोड़ी अच्छी बन सकती है? वैसे अनुभव तो बता रहा है, हाँ मुझे लगता है कि परस्पर समझ और विश्वास अगर रहे तो उम्र का फ़र्क नहीं होना चाहिए, मगर जो स्थापित मूल्य है उसका असर लोगों के दिमाग पे पड़ता है। लेकिन एक मानसिकता बन जाती है, मैं समझती हूँ मर्द के दिमाग में भी, कि औरत मुझसे कम उम्र की होगी। नहीं, ऐसा तो मैंने, विशेषकर मैं अपने बारे में कहना चाहूँगा कि मुझे ऐसा कभी नहीं लगा। पहले से, मैंने इनसे मित्रता के पहले से भी ये बात कभी दिल में आई नहीं। उम्र के अंतर को लेकर के दोस्ती होती है या संबंध होता है तो उसमें उम्र का जिक्र आप जिस मायने में कर रही हैं, मेरा ख्याल है कि शारीरिक आकर्षण या इस इन चीज़ों को लेकर के वो तो होता ही है, और मुझे लगता है वो भी काफ़ी उम्र दोनों की हो जाए तब तक भी रह सकता है। और उसके साथ साथ मुझे ये लगता है कि उसके अलावा बहुत सी चीज़ें हैं जिनके चलते एक दूसरे के साथ रहने की बात भी होती है, दोस्ती है, राजनीति का काम है या इस तरह की चीज़ें भी हैं, तो मैं कहीं से ये महसूस नहीं करता हूँ कि आगे भी कभी ये समस्या आ सकती है। जो महिलाएं इस वक्त देख रही हैं पुरुष, उनके दिमाग में एक बात ज़रूर आएगी, वो मैं पूछ दूँ कि आपको लगता है कि टाइम बीतने पर आपकी आंख फिर किसी जवान लड़की पर अगर बैठ गई तब? तो ये तो उनकी प्रतिक्रिया है। और बम्बई में अकेली रहने वाली फिल्म अभिनेत्री अंजू महेंद्रो। I mean, you talk about women who are sati savitris, they got their hair covered, they're doing everything under this earth. We single women who are open, who want to go out and have made something out of our lives, are very independent. If I smoke, I'll smoke openly in public. If I have a drink, I'll do it in public. I won't sit in my bedroom and smoke and drink. If I live with a man who I was in love with, I lived with him because I wanted to live with him. If I got married to a guy, it was because I wanted to get married to him. If I got a divorce, it's because I wanted to get the divorce. See, basically, I'm too independent. I know it. Like, if I ever get married, it's never going to last. Never. Because I know myself. I'll never blame the other person because I know me. Like, I'm not a very docile person. I come out too strong. Now, at this age, it's too much of an effort to try again, you know, getting into an affair. No, I don't think so. And I don't miss a man at all. I have very good friends. And if I need a guy in bed, I have my dogs. Huh? I can cuddle up with them. Are there advantages and disadvantages of being single, would you say? Oh, yes. There are a lot of advantages and a lot of disadvantages. Well, the one disadvantage I can see is, when a single woman enters a party, you see all the wives giving them a dirty look because they're very insecure. And especially if the single woman is, say, slightly above average or a little vivacious, it's terrible for them. And you can't see that because they are staring at you and they feel that probably their husbands might stray. Do you have the confidence that whatever happens, you'll be able to fend for yourself financially? Oh, sure. I started working at the age of 13. And 13 is when, I was in school when I started earning my own living. And till now, I've been doing it. And I will always be doing it. I have that kind of confidence in me. मैंने जो किया है, दोस्ती, शादी, तलाक, वो अपनी मर्जी से किया है और सबके सामने किया है। मुझे इतनी आज़ादी की आदत है कि मैं किसी मर्द के साथ नहीं रह पाऊंगी।
13 साल की उम्र से मैं कमा रही हूँ, हमेशा कमा लूंगी। जो विशिष्ट अतिथि हमारे पास इस वक्त आए हुए हैं वो हैं डॉक्टर सुधीर कक्कर, जाने माने साइको एनालिस्ट। सुधीर, पहली बात आपसे ये पूछे कि क्या डाइवोर्स भारत में बढ़ रहा है, और बढ़ रहा है तो क्यों? डाइवोर्स बढ़ तो रहा है, और बढ़ रहा है क्योंकि ये बदलते समाज का एक पहलू है। इन ऑल सोसाइटीज विच आर मॉडर्नाइजिंग वी सी द सेम ट्रेंड, एंड द रीजन इज दैट ऑल मॉडर्नाइजिंग सोसाइटीज में एक बहुत वैल्यू चेंज होती है, दैट फ्रॉम ग्रुप वी गो टू ग्रेटर सेंस ऑफ इंडिविजुअल। यू आर नॉट विलिंग टू सबॉर्डिनेट योर नीड्स एंड योर लाइफ टू योर फैमिलीज एनीमोर, एंड दैट वी फाइंड हियर। माने क्या लोग अपने व्यक्तित्व का एहसास जब करने लगते हैं, जबकि कुछ पैसा हाथ में आता है, तो फिर वो कहते हैं कि अब हम दबके नहीं रहेंगे, इस वजह से डाइवोर्स हो रहे हैं? पैसे की सिर्फ बात नहीं है, मेन थिंग इज दैट दे फील दैट आई एम नो लॉन्गर विलिंग टू, माई नीड्स are also important and not the needs of others. And this, of course, our marriages, or most marriages, have always been auraton ke kandhon pe khadi rahi hain, kyunki they have been willing to subordinate their needs and life to others. Jab wo change hona shuru hota hai, to divorce ke badhne ki sambhavna zyada ho jati hai. When you mentioned divorce in this light, you there is implicit innate a positive attitude to divorce? If marriage does not provide the fulfillment of what marriage should, which is the satisfaction of emotional, physical and mental needs, if you are living in isolation in marriage also, if two persons are isolated in marriage, then I do not see any harm in divorce and a person trying to find another source of that same need. If it is a disaster, then the children's suffering is the same whether the facade is there or not. Divorced aurat ya mard par itni tuhmat kyun, itna stigma kyun? अगेन आई थिंक दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस करना पड़ेगा कि औरत के ऊपर ज़्यादा स्टिग्मा। एक हमने अभी बात करी कि मैरिज औरत के लिए कहा जाता है कि अगर मैरिज में सक्सीड नहीं होगी तो शी हैज़ फेल्ड एज अ वाइफ। द आइडियोलॉजिकल इंडॉक्ट्रिनेशन ऑफ द वुमेन दैट मैरिज इज हर ओनली द बी ऑल एंड एंड ऑल ऑफ लाइफ, दैट विदाउट मैरिज शी इज नॉट अ वुमन एट ऑल। लुकिंग एट आवर सोसाइटी एज इट इज टुडे, Who needs marriage most? I think it's the woman who needs marriage more than the man. ये शशि की बात मैं बिल्कुल भी नहीं मान सकती कि शादी औरत की ज़्यादा ज़रूरत है बनिस्पत के मर्द की, ये तो नहीं है। I think women think they need it more. I don't say that women need it more. That I think is a very big difference, and that I said is due to I think the ideological indoctrination of women. तो मर्दों को शादी की ज़रूरत है कि नहीं? मर्दों को भी शादी की ज़रूरत है, because those are their needs also of intimacy and taking care. Point taken. जो लोग रहते हैं अकेले, वो कहते हैं कि अपनी मर्जी से अकेले रह रहे हैं, और वो ये भी कहते हैं कि they don't miss a man or a woman, यानी कि मर्द या औरत की कमी उनको नहीं खलती। आप क्या मानते हैं ये बात? इसको मानने में मुझे थोड़ी सी मुश्किल होती है, क्योंकि I do not believe that there are two those fundamental psychological needs of adulthood, which is need for intimacy and the other is the taking care of next generation. ये दोनों अंदर के धर्म हैं, अगर ये इनको फुलफिल नहीं करेंगे तो उसमें ज़रूर सफरिंग होगी, बट यू कैन ऑफ कोर्स फुलफिल देम आउटसाइड। ये मुझे देख के आश्चर्य नहीं हुआ कि जो सिंगल हैं और अध्यापिकाएं उनमें बहुत हैं, क्योंकि दे आर फुलफिलिंग वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट नीड्स ऑफ टेकिंग केयर ऑफ द नेक्स्ट जनरेशन बाई लुकिंग आफ्टर चिल्ड्रन ऑफ अदर्स। बट सिंगल भी बहुत तरह के सिंगल होते हैं, बट सिंगल विद इनफ इंटीमेसी विद इनफ नीड to take care and fulfilling of that need, then it is a fine single. But a single who is isolated, who starts treating himself or herself as her own child, that is not, I think, a very favorable, both for society and for the person. Would you say that today, given our state of development today and given a modern context, marriage as an institution is obsolete? No, not at all, because I think marriage is like democracy, although greatly flawed with great shortcomings, but it is still, I think, the best form. ये जो एक trend उभर के आ रहा है कि लोग बिना शादी के एक दूसरे के साथ रहते हैं, उसके बारे में? अगर रह सकते हैं, अगर उनकी economic परिस्थितियाँ ऐसी हैं, अगर उनकी psychological strength इतनी है, अगर वो ऐसा रह सकते हैं तो ज़रूर है। Even if the issues are too complex and complicated to be really unraveled in a discussion like this, in terms of prescriptions, I'm sure many useful clues and cues have come our way this evening, Nalini. ऐसा लगता है कि आने वाले सालों में मध्यवर्ग में तलाक, डाइवोर्स बढ़ेगा।
लेकिन तलाकशुदा लोगों के लिए समाज में जगह बन जाएगी। उनको इतना अनोखा धब्बे वाला न समझकर तकरीबन नॉर्मली समझेगा मध्य वर्ग। और जो लोग शादी किए बिना भरपूर जीवन बिता रहे हैं उनको भी आहिस्ता आहिस्ता समाज स्वीकृति दे देगा। भारी बदलाव है ये। अगले हफ्ते हेलो जिंदगी में एक और भड़कीला विषय आपकी ही जिंदगी से। हेलो जिंदगी, जिंदगी नूर है मगर इसमें जलने का दस्तूर है। अधूरे सरिश्तों जलते रहो, अधूरी सी सांसों में पलते रहो, मगर जी जाने का दस्तूर है, मगर जी जाने का दस्तूर है। रवायत है कि जिंदगी गहना है, यही राह और चाटते रहना है, कि लम्हों में मरने का दस्तूर है, कि लम्हों